गुड मॉर्निंग और माय डियर लवली स्टूडेंट्स, आई होप यू ऑल आर फाइन, स्टेइंग इनसाइड योर होम एंड कीपिंग योर सेल्फ सेफ। एज वी ऑल नो दैट वी हैव ऑलरेडी स्टार्टेड आर ऑनलाइन क्लासेस एंड वी आर रीडिंग दिस टाइम ईवीएस चैप्टर 4 आर फूड। सो आई हैव एक्सप्लेन यू डिफरेंट काइंड्स ऑफ फूड्स। What are different kinds of foods, students? Like fruits, vegetables, butter, paneer, bread, egg, so many things we eat. And students, I have explained you that what are milk products. What are milk products? Yesterday, I have told you that you have to revise each and everything with your parents. Have you done it? I think few students have done it and few are not taking interest in that. No problem. I will conduct your test, then you have to give your test without helping your parents. Okay? So, complete your work and watch everyday video. Okay? And what I have told you about milk products? Those food items made by milk that are called milk products, like butter, curd, paneer, okay? And lots of things I have explained you, that sweets, milk cake. Do you like milk cake? That name is milk cake, so is that naturally understanding that it is made by milk. And I have told you then how many glasses we should drink in a day, 8 to 10 glasses. कितना glasses पानी पीना चाहिए हमें एक दिन में? 8 to 10 glasses. And yesterday in previous lecture I have explained you about the raw food items, cooked food items, and some food items we can eat by the two ways, in after cooking also and raw food also. Like cabbage, I have explained you. Cabbage we can eat in salad and after cooking. So students, now today we are reading about different meals in a day. So students, we have three main meals in a day. पूरे one day में हम कितने different meals लेते हैं? बहुत, वैसे तो हम छोटे छोटे थोड़ी थोड़ी देर बाद कुछ ना कुछ खाते रहते हैं। बच्चों को बहुत भूख लगती है, उनके एनर्जी लेवल डाउन होने लगता है, उनको बार बार खेलने के बाद भूख लगती है। लेकिन हमारे पूरे दिन में थ्री मेन मील्स होते हैं। क्या होते हैं? इन द मॉर्निंग वॉट एवर वी हैव दैट इज़ कॉल्ड ब्रेकफास्ट। जो हम सुबह खाते हैं, लाइक ब्रेड बटर, पोहा, स्नैक्स में जो भी हम खाते हैं, दैट इज़ कॉल्ड ब्रेकफास्ट। एंड इन द आफ्टरनून वी हैव लंच। आफ्टरनून में हम क्या लेते हैं? लंच। एंड एट नाइट वी हैव डिनर। सो हाउ मैनी मेन मील्स इन अ डे? थ्री मील्स, दैट इज ब्रेकफास्ट, सेकेंड इज लंच, थर्ड इज डिनर। ब्रेकफास्ट वी ईट इन मॉर्निंग, लंच वी टेक इन आफ्टरनून, एंड एट नाइट डिनर। सो स्टूडेंट्स, यू कैन सी हियर द पिक्चर। This is picture. This is breakfast. In morning we eat breakfast, in afternoon lunch, at night dinner. Okay? And where does food come from? Most important thing is where does food come from? जो हम food खाते हैं वो कहाँ से आता है, कहाँ से मिलता है हमें food? The food we eat mainly comes from plants and animals. हमें कहाँ से मिलता है? Plants से और animals से। Like plants पर vegetables लगाते हैं हम, animals से milk मिलता है, meat, egg. So we get food from plants and animals. अच्छा बताइए, first thing, अभी मैम ने ये बताया आपको कि we get food from plants and animals. So now this time we will read what types of things we get from plants and what type of things
we get from animals. So first of all, I will explain you what we get from plants. We get vegetables, fruits, nuts, pulses and rice from plants. ये सारी चीज़ें हमें कहाँ से मिलती हैं? प्लांट्स से मिलती हैं. क्या क्या मिलता है? वेजिटेबल्स मिलती हैं, डिफरेंट टाइप्स ऑफ वेजिटेबल्स. यू ऑल नो ना व्हाट आर वेजिटेबल्स? वेजिटेबल्स, फ्रूट्स, नट्स, पल्सेस एंड राइस फ्रॉम प्लांट्स. एंड व्हाट वी गेट फ्रॉम एनिमल्स? वी गेट मिल्क, एग एंड मीट फ्रॉम एनिमल्स. लाइक काउ, काउ गिव अस मिल्क. ओके, एग, हु गिव अस एग? हैंड गिव अस एग. वी ईट एग इन द फॉर्म ऑफ ऑमलेट, बॉयल एग एंड मीट फ्रॉम एनिमल्स. अ मील दैट इंक्लूड्स फ्रूट्स, वेजिटेबल्स, राइस, रोटी इज अ बैलेंस्ड डाइट. सो नाउ नेक्स्ट टॉपिक इज आर बैलेंस्ड डाइट एंड जंक फूड. सो बैलेंस्ड डाइट क्या होता है? सबसे पहले हमें इसके पढ़ने के बारे में, पढ़ने से पहले हमें ये पता होना चाहिए, फर्स्ट वी शुड नो वॉट इज द मीन्स ऑफ बैलेंस्ड डाइट. बैलेंस डाइट का मीन्स होता है एक प्रॉपर लिमिट में है, जितने हमारे रिक्वायर्ड है हमें उतना ही खाना चाहिए. ऐसा नहीं कि ऑल टाइम हमें लग रहा है कि हमें पल्से दाल ही बहुत पसंद है तो हम दाल ही दाल खा रहे हैं, हमें चपाती नहीं खानी, हमें सैलेड नहीं लेना, हमें सैलेड नहीं अच्छा लगता, या फिर हमें सैलेड अच्छा लगता है तो ओनली हमें सैलेड खाना है. ऐसा नहीं होता है. इट इज़ नॉट अ प्रॉपर डाइट. प्रॉपर डाइट होता है बैलेंस डाइट. उसमें हमें क्या क्या ऐड करना चाहिए? फ्रूट्स, वेजिटेबल्स, राइस, चपाती, ये क्या होता है? बैलेंस डाइट होता है. थोड़ा सा हमें चपाती लेनी चाहिए, दो, एक या वन और टू चपाती वी शुड ईट. अ लिटिल क्वांटिटी ऑफ राइस, फ्रूट्स, वेजिटेबल्स. सो दैट इज़ कॉल्ड बैलेंस डाइट. वी शुड अवॉइड हैविंग चिप्स एंड कोल्ड ड्रिंक्स. ओह, ये तो बड़ी प्रॉब्लम है ना? बच्चों को तो सबको बड़ा अच्छा लगता है चिप्स एंड कोल्ड ड्रिंक्स, और मैम कितना भी मना करें लेकिन बच्चों को वो खाना ही है ना? लेकिन बेटा, वी शुड अवॉइड हैविंग चिप्स एंड कोल्ड ड्रिंक्स इन टू मच क्वांटिटी. ओके, अभी हमें चलो ठीक है, आई एम एग्री विद यू, आपको बहुत अच्छे लगते हैं, कभी कभी हमें खाना भी चाहिए. ओके, बट लेकिन अगर हम इतनी ज़्यादा क्वांटिटी में, जैसे हम पूरे दिन में 2 पैकेट चिप्स के खाते हैं, कोल्ड ड्रिंक भी पीते हैं, तो इट इज़ नॉट गुड फॉर योर हेल्थ. एंड वॉट आर दे आर कॉल्ड? चिप्स, कोल्ड ड्रिंक, ये क्या होते हैं? जंक फूड होते हैं. क्या होते हैं? जंक फूड. सो आज हमने क्या पढ़ा है? अभी अभी डिफरेंट मील्स इन अ डे. हमें एक दिन में कितने मील्स होते हैं? हमारे 3 मेन मील्स होते हैं. इन मॉर्निंग वी हैव ब्रेकफास्ट, इन आफ्टरनून लंच, एट नाइट डिनर. एंड वेयर डज फूड कम फ्रॉम? फूड कम्स फ्रॉम प्लांट्स एंड एनिमल्स. व्हाट वी गेट फ्रॉम प्लांट्स? वी गेट फ्रॉम प्लांट्स वेजिटेबल्स, फ्रूट्स, नट्स, पल्सेस, राइस, दैट फ्रॉम प्लांट्स. एंड फ्रॉम एनिमल्स व्हाट वी गेट? We get milk, egg and meat from animals. And balanced diet and junk food. Junk food I have explained you, that is chips, burger, pizza, Maggie, cold drinks. So that are things that are cold drink, oh sorry, junk food. But we should avoid it in too much quantity. आप अपने taste के लिए ले सकते हैं कभी कभी, नॉट एवरी टाइम. ओके, तो आप कभी कभी ले सकते हैं, बट इसको अपनी ईटिंग हैबिट नहीं बनाना है. अपनी ईटिंग हैबिट नहीं बनाना कि हमें दिन में नहीं कंपल्सरी एक चिप्स लेना, कोल्ड ड्रिंक लेना कंपल्सरी है. आपको क्लास में भी मना करते हैं कि डोंट ब्रिंग जंक फूड. इवन देन कुछ पेरेंट्स भेजते हैं, मुझे पता है, और बोलते हैं बच्चे कि मम्मा ने रख दिया. और मम्मा का भी हमें पता है, आई नो इट, कि मम्मा के साथ बच्चों ने कितनी ज़िद की है. सो आई एम रिक्वेस्टिंग टू ऑल माय रिस्पेक्टेड पेरेंट्स, सो प्लीज़ अवॉइड दिस जंक फूड हैबिट. ओके, एंड
टुमारो वी विल रीड अबाउट द गुड ईटिंग हैबिट्स. ओके, ईटिंग हैबिट्स क्या होते हैं वैसे तो आप सबको पता ही होगा. चले आज ही हम इस टॉपिक को पढ़ते हैं. गुड ईटिंग हैबिट्स क्या होता है. फर्स्ट ऑफ थिंग, वी शुड ऑलवेज वॉश आवर हैंड्स बिफोर ईटिंग. तो वॉट एवर वी ईट, ये नहीं कि जब हम खाना खाते हैं तभी हमें हैंड वॉश करना है. वॉट एवर वी ईट, और दिस टाइम तो आपको सभी को पता है कोरोना वायरस की वजह से हमको सभी को बहुत ज़्यादा केयरफुल रहना है. वी शुड वॉश आवर हैंड्स आफ्टर वन आवर कह लीजिए. ओके, बट हमें वह हैंड वॉश करना है, बार बार हैंड वॉश करना है, अच्छे से क्लीन करना है. और हमें जब भी कुछ भी खाते हैं उससे पहले ऑलवेज वॉश योर हैंड्स एंड बिफोर ईटिंग मील एंड आफ्टर मील. सेकेंड इज, वी शुड ईट हेल्दी फूड. हमें अपनी डाइट में कैसा फूड रखना है, हेल्दी फूड, नॉट जंक फूड. इट इज़ अ गुड ईटिंग हैबिट एंड वी शुड नॉट वेस्ट फूड. हमें अपना वेस्ट नहीं करना चाहिए. हमारी मम्मा जो हमें फूड देती हैं, वी शुड नॉट वेस्ट इट. हमें उसको वेस्ट नहीं करना है, वी शुड फिनिश इट. वी शुड ऑलवेज कवर फूड एंड ड्रिंकिंग वाटर. ऑलवेज वॉट एवर वी कुक, वॉट एवर वी आर कीपिंग फूड एंड ड्रिंकिंग वाटर, इट शुड बी कवर्ड. कैसा होना चाहिए, कवर्ड होना चाहिए. वी शुड स्टोर फूड इन क्लीन यूटेंसिल्स. यूटेंसिल्स मीन्स पॉट्स, जिसमें हम किचन के बर्तन जो होते हैं उनमें हमें क्या रखना चाहिए, स्टोर फूड. जो भी हम खाना रखते हैं वो हमें क्लीन बर्तन में रखना चाहिए. वी शुड नेवर ईट अनकवर्ड फूड. जो फूड कवर्ड नहीं है वी शुड नॉट ईट इट. सो नाउ रिपीट विद मी, आई एम रिवाइजिंग ईच एंड एवरी गुड ईटिंग हैबिट्स एंड रिवाइज. नंबर वन, वी शुड ऑलवेज वॉश आवर हैंड्स बिफोर ईटिंग. रिपीट इट, वी शुड ऑलवेज वॉश आवर हैंड्स बिफोर ईटिंग. नंबर सेकेंड, वी शुड ईट हेल्दी फूड. We should eat healthy food. We should not waste food. Number three is, we should not waste food. Number four is, we should always cover food and drinking water. Fourth is, we should always cover food and drinking water. Fifth is, we should store food in clean utensils. We should store food in clean utensils. Number next is, we should never eat uncovered food. We should never eat uncovered food. So now students, just look at here one more time. These are your eating habits. We should always wash our hands before eating. Next is, we should eat healthy food. We should not waste food. We should always cover food and drinking water. We should store food in clean utensils. We should never eat uncovered food. So just note down in your notebook and learn all good eating habits. Okay, in next lecture we will read the our food mind map. Okay, so now today you have to complete your reading of this chapter and explain to your parents what type of topics we have read in this chapter. Okay, now we will meet in next lecture. Goodbye.